कैसे मांगने के लिए बैठ जाता है। ये लो, देखो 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 पैर कैसे कर रहा है खाना मांगने के लिए। करते नहीं देख रहे, देखो देखा मेरे गुलगुल को कैसे पैर मांग रहा है, हाथ से मांग रहा था अभी है। हाँ देखते हैं अब फिर मांगेगा खाना हाथ से। देखे क्या कर सकता है आजकल का, बैठे रहेगा नई अंदाज बैठा है कि ऐसे खाना मांगता है। जब कुछ मांगना होता है अलग चीज, खाना पड़ा है मगर मांग रहा है ग्रेवी अपनी, उसके लिए परेशान है। देखते रहे कैसे मांगेगा, ये देखो देखो देखो। फिर देखते हैं क्या मांगता है। गोल गोल मुंह देखो कैसे तुम ध्यान नहीं दे रहे, तुम्हारे पर चढ़ाए खरा बोल नहीं पा रहा से, नहीं तो मुंह से बोल दे कि मुझे दोगी या खाना नहीं दोगी। हाँ बैठ गया बेचारा थक के, बैठ गया मांग गई गुलगुल। फिर कुछ हरकत करेगा। अब जाओ खाना इनको दो, इन्हें चल देगा तुरंत। जो तो इधर ही खिसका, यहीं से निकलो, यहीं से निकलो, इसी जगह से लो। हाँ निकलो, जाओ खाना दो गुलगुल। देखा खाने की तैयारी, यहाँ देखेगा इसका फूड कैट। ये देखो ये है, इसी के लिए परेशान था। आया आया, अब देखो म्याऊं म्याऊं चालू। इसीलिए परेशान था, इसको मांग रहा। वैसे इसके खाना पड़ा है मगर वो नहीं खा रहा है, ये खाना है, इनको ग्रेवी खानी है। इनके पैकेट ग्रेवी अलग आती है। गुलगुल ये जाइए था, पीछे पीछे जाएंगे। गुलगुल क्या मांग लो मेरे बच्चा, जाओ जाओ खाओ। देखो रुक गया, आ जाओ आ जाओ। खाना पानी निकल रहा है, ये बस ये खाना है इनका। ये मिला दिया गया इसको। इसी मारे परेशान थे, नीचे वो नहीं दिया, चार मिला देते हैं। अच्छा चले जाता, ठीक है। अब ये इसी मारे परेशान था, मिल गया इसको, बस खा लेगा, शांत हो जाएगा। अबे गुलगुल यहाँ बैठे हैं, देखो आज जाने कहीं तैयारी कर रहे हैं, कहीं बैठ गए अपने बैग के बगल। गुलगुल अबे गुलगुल कैसे जाना है गुलगुल? गुलगुल हीरो पहले बोलो म्याऊं। हीरो पहले बोलो म्याऊं, बोलो दम देंगे। पहले बोलो हीरो हीरो हीरो, बोलो हीरो हीरो हीरो। गुलगुल अब बोलो एक बार, पहले एक बार म्याऊं दिखा दो। अच्छा लो बंद करें लाइट। अब एक बार हीरो गुलगुल बोलो एक बार। अभी 4 बार बोली ना हीरो हीरो म्याऊं म्याऊं। हाँ म्याऊं, हाँ इधर बोलो पहले तब देंगे। इधर आओ तुम बोलो गुलगुल क्या चाहिए, देखना ये। हाँ हाँ हाँ
गोल गोल ओए बच्चा बच्चा हीरो है तू घर का हीरो। देख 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 कहाँ जाएगा अब मेरे पास भी आएगा हीरो। इधर आओ खाना मांग रहे हैं बस। हाँ हाँ हीरो हीरो हीरो। हाँ खाना मांग रहे हैं खाना सब जगह सूंघ रहे हैं कुछ आ गया है आज तो आ गया है आ गया है आ तो गया है। हीरो मेरा हीरो बच्चा है हीरो। और देख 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 ले गया देखना वो देख गोल गोल खाना भूख लगी है अभी रुको लाइट में नहीं है। हाँ भूख लगी है। चाहिए देखो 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 गोल गोल देख मेरे पैर से खाने के लिए तो कैसे मांगता गोल गोल। ये खेल रहा है अबे जाकर खा जाना देखो ताकि साथी से खेल रहा है। ये देखो इसके साथ खेल रहा है। आप तो सबका रिएक्शन ये तो ताकि से खेल रहा है। दिख रहा है इसको ये ठीक है। Don't